तो हेलो दोस्तों, आज के में स्वागत है। और हमारा वन ब्लॉक सीरीज़ का पार्ट 2 आ गया। बट ये कैसे हो गया ये हालात। मैंने ऑफलाइन तो कुछ काम नहीं किया, मतलब जब मैंने वीडियो ऑफ करी मेरे को याद आया कि कॉल तो था ही नहीं। हट, सामान तो हमें मिलेंगे ही नहीं। मैं पागल हूँ, मैं पागल हूँ। अरे मैंने वो एक स्काई ब्लॉक सीरीज चालू करी थी, वीडियो नहीं डाली थी, बट खेल रहा था मैं गर्वित जी के साथ। तो उसमें कुछ जीतने के बाद सारे सामान मिल जाते थे, इसलिए ऐसा हुआ दोस्तों। ये मेरी ही गलती है। 3 आयरन हो चुके हैं हमारे पास दोस्तों। चलो माइनिंग स्टार्ट। कौन सा ब्लॉक तोड़ने का? ये वाला तो नहीं लग रहा। ये वाला तोड़ना होगा लगता है। ये वाला, हाँ वो वाला ही तोड़ना दोस्तों। तब आपको थोड़े माइनिंग देखनी है नहीं देखनी, या फिर जरूर चीज़ देखूँगा आपको। मतलब इधर से है या नहीं है? अरे यार दिमाग खराब। ये पहले बताओ कौन से ब्लॉक को तोड़ने का है? ये नहीं था, ये था क्या? एक मिनट, ये भी नहीं था। तो था कौन सा? बताओ भाई। नहीं, वो वही बच गया। अच्छा ये था ना, या काबिल स्टोन। तो बोरियत जैसे होने लग गई। बोरियत नहीं, मतलब बाद में देखूँ। और मैं गिर चुका हूँ, इतने सारे सामान जा चुके हैं मेरी गलती के कारण। कुछ नहीं, कुछ खास नहीं हुआ था, बस थोड़ा गोल बत्तर कोई काम हुआ था, इतना कुछ नहीं हुआ था दोस्तों। यार मेरे साथ ही क्यों सब किसके साथ होता है बताओ? मेरे बोर्ड बनाने का तो नाम निशान नहीं है। ये लो, चलो बाद में देखूंगा थोड़ा। दोस्तों पहली स्पाइडर आ चुकी है। ओ स्पाइडर, अरे लगना भाई, ये ऊपर चला। भाई इसमें स्पाइडर को अटैक नहीं कर सकते क्या? यस, ये देखो। तो दोस्तों हमें चौथा आइलैंड में मिल चुका है, बट कोई बात नहीं, इतना चलता है। वीडियो बना रहे हैं तो कुछ करना भी पड़े। चलो तो आयरन माइन करते हैं। इसे भी स्मेल्ट और तेरे फाइनेंस में डाल दूंगा। तेरी फाइनेंस और डाला है। ओ भाई दिल वाला चेस्ट। अरे यार चलो तो इसके नीचे का तोड़ते हैं। मेरे को लग रहा है नेक्स्ट पेज आएगी, इसलिए आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि मैंने देखे हुए वन ब्लॉक के उन्होंने दिल वाले चेस्ट के वन पेज। बट और दोस्तों हाँ, जो मेरे को उससे अच्छे सामान मिले थे ना, मैंने इधर रख दिए सारे। पहला गोल्ड और भी इसी के साथ। हाँ मैंने थोड़ी चीज़ें इस चेस्ट में और भी रखी, जैसे ये उस चेस्ट से मिला था, ये वो आयरन पे क्या है। चलो भाई प्रोग्रेस तो हो रही है।
इसे इधर, इसे इधर, इसे भी रख देता हूँ। दोस्तों एक और गोल्ड ऐसे तोड़ दूंगा, दिखाऊंगा नहीं आपको। दोस्तों एक और गोल्ड आ चुका है। मैंने पहले से आयरन पिकैक्स निकाली हुई है, ठीक है। और हमारी दूसरी मकली बन ब्लॉक की। अरे अरे एक्स ले ली थी मैं, शॉल तो ली थी। चलो कोई बात नहीं, हमें मिल चुका है अपना शायद से 5वां आयरन होगा। चलो भाई, सब ब्लास्ट फर्नेस भी लगा सकता हूँ मैं। 5वां आयरन भी हो चुका है। इसे भी रख दो। और हमारे छत्ते आयरन महाराज भी आ चुके हैं। थोड़ी सी देर बाद ही उसके भाई मैं बोर बनाता हूँ बट वीडियो के लिए, मतलब इतने खास नहीं चलता है यार इसमें। वन ब्लॉक में थोड़ा बोरिंग टाइप होता है। और हमारा 7th आयरन मिलते रहेंगे तो बोरिंग नहीं चले। अरे भाई वो टाइम महाराज का पहला जानवर आ चुका है। हमारी तीसरी मकड़ी का भी स्वागत है। और ये पधारी है मकड़ी तो। हाँ जी, एक तो उधर गई और एक और गई है ये। हाँ तो अभी टाइम होने वाला होगा मेरा खेलने का, तो आप देख लो। थोड़ा माइनिंग करते हुए दिखाता हूँ आपको। अब भी खेलना वन ब्लॉक बहुत अच्छा है। अब जमुना 0641 को ऐड करना और कभी आपको ये फॉल्ट के जो आज हमारे साथ वन ब्लॉक खेलने क्या दोस्तों, कभी चाची को भी ऐड फ्रेंड कर सकते हो। देखो गोल्ड मिला इसमें, नहीं ये इसमें कोबल स्टोन जमा करते रहता हूँ। ये क्या ये फीस खत्म हो जाए। मेरी बात तो नहीं, इन गंदों बच्चों को 2:30 को फिनिश कर दूंगा, यानी कि 8 बजे। यस 7 आयरन हो चुके हैं भाई। अच्छा अब तो आयरन पिकैक्स है मेरे पास। भाई तो बोलो इन एक्स को भी अपडेट करना पड़ेगा। शॉल को भी करने की सोच रहा हूँ, करूँगा बाद में। भाई आयरन पिकैक्स से कितने तेज टूट रहे हैं ब्लॉक भाई, बहुत तेज। तो स्टोन पिकैक्स है ठीक ठाक स्पीड, 3 आदमी अच्छी भी नहीं थी स्पीड, मतलब मजेदार स्पीड नहीं थी। ये हो गया। चलो आई थिंक सो दोस्तों आज की वीडियो इधर ही एंड करते हैं। मैं गोल्ड कम नहीं कर रहा पर आयरन कर रहा हूँ। ये और कोल है गए सही ना, ये ले। और जाते समय एक और काम करता हूँ। इस वीडियो को थोड़ा टाइम बाद डालूंगा। 10 फरवरी है, स्कूल खेलने वाला दिन, इसलिए आज वीडियो बन पाई वन ब्लॉक की। नहीं तो क्या सोचते हो बनती है नहीं बन पाती। अरे तू ऐसे ऐसे अच्छा वो भी नहीं है खाने की कमी। चलो भाई देख लो 5 आयरन 5 गोल्ड 7 आयरन। चलो दोस्तों
आज के लिए इतना ही। मिलेंगे अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय।